हेलो एवरीवन, वेलकम टू M3 एकेडमी एमसीक्यूज मीट्स निमोनिक्स यूट्यूब चैनल। और आज अपन देखने वाले हैं विगस डायग्राम की जो सीक्वेंस होती है उसे कैसे सिंप्लीफाइड करते हैं। तो जो डायग्राम में आपको दिख रहा है ये है विगस डायग्राम और ये INICT का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। नीट में पोटेंशियल रिपीट हो सकता है, तो इसकी सीक्वेंस को कैसे अपन याद करेंगे। अच्छा, ये जो सीक्वेंस दिखाई गई है आपको पता है PQRST तो काई में होते हैं, ECG में। और यहाँ पे जो वेव होती है ना, A C B X डिसेंट, Y डिसेंट, ये किस में होते हैं, JVP में। और यहाँ जो नंबर लिखे हैं ना 1 2 3 4, ये किसको बताते हैं, हार्ट साउंड को। और यहाँ पे जो DN लिखा है ये होता है डाइक्रोनोटिक नोच। तो अपन आगे आ जाते हैं कि कैसे इस सीक्वेंस को सिंप्लीफाइड करेंगे, और 1 मिनट के बाद आप पूरे सीक्वेंस को खुद लिख पाएंगे। आपको बिना डायग्राम देखे बिना सोचे तुरंत आप इसकी सीक्वेंस को लिख पाएंगे, और एग्जाम के से स्ट्रेसफुल पीरियड में भी आप इनका आंसर कर पाएंगे। तो चैनल के वीडियो के लास्ट तक बने रहना है, और ये सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि ऐसी ही अच्छी वीडियो लेके हम आने वाले हैं। और काफ़ी सारे निमोनिक की वीडियो हमने अपलोड की हुई है, नियरली 100 से ऊपर। वो बहुत लिमिटेड टाइम के लिए है, क्योंकि हम चाहते हैं आप कोई बैकलॉग नहीं रखें, साथ के साथ उनको कवर करते चलें। हमारे टेलीग्राम चैनल पर काफ़ी सारे मेंबर्स पूछ रहे हैं कि वीडियो क्यों डिलीट हो गई, वो क्यों आपने हिडन कर दी। तो इसीलिए की है कि जिस दिन वीडियो अपलोड हो उसी दिन आपको देख लें और अपने नोट्स में ऐड कर लें। तो अपन यहाँ पे शुरू करने वाले हैं विगस डायग्राम को कैसे सिंप्लीफाइड करते हैं। तो देखो, सबसे पहले आप जाते हो पान की दुकान पर या परचून की दुकान पर। जब आप पान की दुकान पर जाते हो या परचून की दुकान पर जाते हो, तो यहाँ पे क्या वर्ड यहाँ पे आता है, पान या परचून से ये चीज आती है। या तो आप ये लिख लो, या परचून की दुकान पे गए या फिर आप पान की दुकान पे गए। अब ये जो दुकान नंबर होता है ना, जैसे आप कहीं भी जाते हो तो बहुत सारी दुकानें होती है, दुकान नंबर 1 2 3 4। तो आपका जो फेवरेट नंबर है ना, जहाँ भी आप दुकान पे जाते हो, वो फेवरेट नंबर क्या है, आपका फेवरेट नंबर है 4। तो आप 4 नंबर की दुकान पे जाते हो, 4 नंबर की दुकान। या फिर यूँ समझ सकते हो कि आप 4 बजे जाते हो, 4 बजे। क्योंकि दिन में मान लो किसी की ड्यूटी रहती है, आजकल 9 से 3 के हॉस्पिटल्स रहते हैं, तो वो 3 बजे से हॉस्पिटल से फ्री होके 4 बजे जाते हैं, या फिर वो 4 नंबर की दुकान पे जाते हैं, उनकी फेवरेट दुकान है। उसके बाद क्या करते हैं, वो उनको जो भी चीज़ लेनी होती है उसके लिए वो QR कोड स्कैन करते हैं। तो वहाँ पे QR कोड स्कैनर रखा रखा होता है, तो QR कोड स्कैन करते हैं। कुछ भी खरीदना है, दुकान का नियम है सबसे पहले QR कोड स्कैन करेंगे, पेमेंट करेंगे, उनको टोकन मिलेगा और उनसे उनको आगे की खाने पीने की चीजें मिलने वाली है। तो यहाँ जाके अब अपन 3 बजे, 9 से 3 तक अपन ने ड्यूटी की है, और 4 बजे अपन पहुंच गए हैं 4 नंबर की दुकान पर, पान की दुकान पर। QR कोड अपन ने स्कैन कर लिया है, टोकन अपने को मिल गया है। अब अपन वहां से लेते हैं। सबसे पहले बहुत ज्यादा थक गए हैं तो अपने को कॉफी पीने की जरूरत है, तो अपन क्या करते हैं, यहाँ पे 1 कप कॉफी ले लेते हैं। तो यहाँ पे अपन 1 कॉफी, तो 1 कॉफी का मीनिंग यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे 1 कॉफी, यहाँ पे रेड कलर यहाँ पे चल जाएगा, 1 कॉफी 1। आपने 1 कप क्या लिया है, यहाँ पे कॉफी लिया। तो 1 कॉफी मीन्स क्या हो गया, यहाँ पे 1C, 1C। तो ये 1 कॉफी आपने ले लिया। पर सब लोग तो कॉफी नहीं पीते हैं, किसी कोई कोई सिगरेट भी पीता है। तो यहाँ क्या होगा, यदि कोई कोई यहाँ पे सिगरेट पिएगा, तो उसको बोलेंगे कि इसने क्या ले लिया, इसने एक सिगरेट ले ली, इसने एक सिगरेट यहाँ पे ले ली है। तो आपकी चॉइस है, आपको क्या लेना है। आपको कॉफी लेनी हो कॉफी ले सकते हो, आपको सिगरेट लेनी हो तो आप सिगरेट ले सकते हो। तो आपने एक सिगरेट यहाँ पे ले ली है, और जिसने जिसको कॉफी की जरूरत है उसने एक कॉफी यहाँ पे ले ली है। ये 1C। अब होता क्या है कि कोई कोई की आदत होती है नहीं, कॉफी के साथ चाय भी पियेंगे, बट आपने कॉफी भी ले ली, सिगरेट भी ले लिया, तो आप कहेंगे को हम जो चाय लेंगे ना वो पूरी नहीं लेंगे। आप कैसे लोगे, आप चाय का जो कप होगा ना वो कट, हाफ कट होता है ना, तो कट कट टी लोगे आप। तो आप पूरा नहीं लोगे, आप उसमें थोड़ा सा ही लोगे। तो यहाँ पे अपन देख रहे हैं, आपने जो चाय ली है ना वो कट कट लिया है, कट टी। तो आपने जो लिया है वो हाफ कप लिया है, उनको बोला है कि आप हाफ कप टी दे दो। तो कट का मीनिंग यहाँ पे क्या हुआ, कट मीन्स क्रॉस, और टी का मीनिंग तो टी हुआ। अब इसके बाद आपकी इच्छा हुई नहीं, हमको जूस भी पीना है या किसी को अलग तरह की ड्रिंक पीनी है, तो वो एक साथ 2 तरह के जूस या 2 तरह की ड्रिंक लेते हैं। तो यहाँ पे अपने 2 तरह की ड्रिंक ली है, यहाँ पे 2 तरह की ड्रिंक अपने यहाँ पे ले ली है। 2 तरह की ड्रिंक ले ली है। दो दो का मीनिंग क्या होता है, यहाँ पे दो का मीनिंग तो टू ही होता है, और 2 तरह की ड्रिंक आप ले रहे हो, तो यहाँ पे बनेगा डाइक्रोनोटिक नोच। अब हो क्या रहा है, कोई ड्रिंक
ड्रिंक में कोई अल्कोहल भी ले सकता है, कोई जूस भी ले सकता है, आपकी इच्छा है आपको क्या लेना है। पर आपने एक साथ दो ली है क्योंकि आपको अलग अलग तरह का टेस्ट भी देखना है कि ये भी मेरे को ट्राई करना है, वो भी ट्राई करना है। अब यहीं पे देखो, यदि आप इसी पान की दुकान पे जाते हो, चाय की दुकान पे जाते हो, कॉफी की दुकान पे जाते हो, तो हो सकता है वहां पे 4 बजे का टाइम है, बाकी और का भी हॉस्पिटल का टाइम हुआ, वो भी आपसे मिलने आए हो। तो वहीं पर आपको ऐसे तीन यार दोस्त भी मिल जाते हैं, उनसे भी बातचीत वहीं पे हो जाती है। वहीं पर क्या मीनिंग क्या होता है यहाँ पे, वही मतलब वी और थ्री, मतलब थ्री यार दोस्त आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे देखो, यार दोस्त का मतलब यहाँ पे क्या होने वाला है, यहाँ पे होने वाला है वाई। तो आप पूरी सीक्वेंस को अब लिखेंगे, क्या लिखेंगे आप कि आप परचून की दुकान पे गए, मीन्स आपने क्या किया यहाँ पे, पी और ए। तो यहाँ पे पी और ए बन गया, और यहाँ पे मतलब पी वेव हो गया, और ए किसका हो गया, जेवीपी का। फोर्थ आर्ट साउंड यहाँ पे हो गया है क्योंकि आप 4 बजे गए हो। और यहाँ पे अपन थोड़ा हाईलाइट इनको कर लेते हैं कि ये पी और ए यहाँ पे हो गया है। परचून की दुकान, पान की दुकान, 4 नंबर की दुकान, या 4 बजे गए हो। क्यूआर कोड आपने स्कैन कर लिया है, दोबारा पेमेंट करने की जरूरत आपको नहीं है। किसी ने यहाँ पे एक कॉफी लिया है, किसी ने एक कप सिगरेट लिया, किसी ने एक सिगरेट ली है, अपनी अपनी इच्छा है। उसके बाद आपने हाफ कट टी भी यहाँ पे ली है। और लास्ट में आपने कुछ लिक्विड आपको लेना जरूरी है, गर्म ले लिया, ठंडा भी लो, आप लोगे ठंडे में, आपने दो ड्रिंक ले ली है, मीन्स दो ड्रिंक्स। तो आगे अपन देख लेते हैं इसमें। वहीं पर आपको तीन यार दोस्त मिल गए हैं, तो वहीं पर आपको मिल गए हैं तीन यार दोस्त, B3Y। तो कैसा भी क्वेश्चन आए, बिगस डायग्राम पर कुछ भी सीक्वेंस पूछे, आप बिना देखे 1 सेकंड में आंसर कर पाएंगे। बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। इस जो ये जो आपके सामने लिखा हुआ है, इसकी आप प्रैक्टिस करेंगे, फ्लैश कार्ड बनाएंगे और हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट करेंगे। और ये जो पीडीएफ है, ये हम आपको अ, हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर पोस्ट कर देंगे। तो आपको इनका स्क्रीनशॉट वगैरह की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आपको हाई क्वालिटी की इमेज वहां पर मिलने वाली है। जिन्होंने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है, उनका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर ले। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैप्पी लर्निंग।